अंदर से आवाज़ आ रहा है। ऐसे क्या है वो लंदन गर्लफ्रेंड के साथ आया है। हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप आप सब अच्छे से होंगे। गाइस, आज देख सकते हो कि मैं सुबह सुबह ब्लॉग स्टार्ट कर रहा हूँ। इसको देख ही सकते हो, अभी जस्ट उठा हूँ, नाश्ता करके ब्लॉग स्टार्ट किया हूँ। आज हम लोग जा रहे हैं शोरूम, बजाज के शोरूम। वहाँ पे बाइक का काम कुछ कराएंगे, थोड़ा प्रॉब्लम आया उसी को काम कराएंगे, और जो दिखेंगे कुछ सामान भी लगाना होगा तो लगा लेंगे। पहले तो हम लोग साथ चलते हैं, वहाँ पे कुछ देर रुकेंगे, उसके बाद चलेंगे शोरूम की तरफ। ठीक है, तो मिलते हैं। वैसे ये देखो, हम यहाँ पे हेलमेट रखते हैं, अपना रूम में इसको रखते हैं, इसलिए इसको कुछ नहीं हुआ। तो कैसे आप लोग को मैं बाइक दिखाता हूँ। बाइक, ये देखो बाइक है, गंदा भी हो चुका है। ऐसे आवाज़ आ रहा है यहाँ से। बाइक को कोल्ड स्टार्ट करते हैं। और देखो इधर क्या आवाज़ आ रहा है, सब वही आप इसको बनाएंगे। अभी आप थोड़ा सा सुनाता है। ठीक है गाइस, हम लोग मदरसा आए थे। अंदर में देखो प्रोग्राम हो रहा है। ये हम लोग को मदरसा, हम लोग को क्लास लगता है। सो आप चलते हैं, तो कुछ सिनेमेटिक दिखाने के बाद यहाँ से चलते हैं शोरूम। तो क्या हम लोग देख सकते हो, मदरसा से निकल चुका है। ये रहा बाइक। अब चलते हैं हम लोग शोरूम, मिलते हैं वहाँ पे। तो क्या जल्दी हम लोग आए यहाँ पे समीर भाई की शॉप पे, देख सकते हो। वहाँ पे गए थे, शोरूम गए, वहाँ पे तो टाइम बहुत ज़्यादा है, इसलिए आने के लिए। अब यहीं पे कब बनाएंगे वो पता नहीं है, तो देखते हैं यहाँ पे क्या क्या होता है। तो क्या अभी तो गाड़ी को पूरा अच्छा से चेक करा दिए हैं। सो गाड़ी में बहुत टाइम लगने वाला है। तो हम लोग अभी तो देख सकते हो 10 बज रहा है, तो 3 बजे का टाइम है। हम लोग 3 बजे आएंगे और पूरा गाड़ी को खोलेंगे, देखते हैं कहाँ क्या क्या प्रॉब्लम है। तो आप मिलते हैं 3 बजे, ठीक है। तो गैस, अभी हम लोग आए हुए हैं एक होटल में चाय पीने के लिए। तो देखते हैं यहाँ का कैसा चाय है। सब चाय जो पिए हुए हैं, फिर भी देखते हैं क्या आता है। उसके बाद आप लोग को भी दिखाते हैं। कैनिक तो ये है। देख सकते हो, फिर से आ चुके हैं शॉप पे, और टाइम भी देखो अभी 4 बज रहा है। हम लोग को 3 बजे आना था। तो समीर भाई भी चले गए हैं बाहर। देख सकते हो, इसका सीट खाली है और बाइक इधर पे लगा हुआ है। और ये मैकेनिक सबको देखो खुद से ढकल रहा है। शायद कल परसों घूमने जाए, उसका भी ब्लॉग आएगा। और अगर घूमने नहीं गए तो मॉडिफाई का ब्लॉग फिक्स आएगा, क्योंकि बाइक का मिरर टूट गया, उसको मॉडिफाई करा। मैकेनिक को देखो भाई, इसको गाड़ी के सामान के बारे में पूछ रहे, इसको कुछ पता भी नहीं। कहाँ से सीख के आए हो? लंदन से। कहाँ से? बोलो ना बाप का जिससे गाड़ी कट रहा है, तुम मार करे। दारू पिया हुआ ये सब। कितना बड़ा फिर से जा रहे घर। भाई का फोन आया था, छोटा भाई को बाल भी, उसको भी बाल कटाना है, तो हम उसको लेके आते हैं, फिर हम भी कटाएंगे ना। तो घर आए थे, घर इस टेमरू को लेने के लिए। सो आप डायरेक्ट आप लोग को मिलते हैं सैलून में। तो आ गए हैं यहाँ सैलून में, सर्विस का वेट कर रहे हैं। ये देखो पहले देखो, अपना गर्लफ्रेंड के साथ आया है। देखो है ना।
अभी हम लोग देखो सैलून आ चुके हैं और ये अपना गर्लफ्रेंड के साथ आ चुका है, आप लोग को दिखे ओ ऐसा नहीं चाहिए। सो अब हेयर कट होता है, आप लोग को आज मैं लुक बनाएंगे। गर्लफ्रेंड छोड़ के चला गया क्या आपका? देख सकते हो कि बाल पूरा रेडी हो चुका है। अभी कैसा लग रहा है? कैसा लग रहा है? अच्छा लग रहा है। तो परवेज भी तारीफ कर दिया। अब 2 दिन के बाद घूमने का ब्लॉग आएगा, मिस मत करना। तो अब घर सकते हैं कपल का दिल। क्या बोलना चाहते हैं? ये हो विजय दाई सेलिब्रिटी मान्छे दरबारको सबभन्दा ठुलो बर्बर। सो अब नयाँ फसल खुल्दैछ शब्द नयाँ होइन। थैंक यू सो मच एवरीवन। ये बहुत मोटा है इसलिए पीछे नहीं बैठ सकता है। मोटका का कारण देखो मैं पूरा पीछे बैठा हुआ और डर भी लग रहा है। देखो किस तरह चला रहे, देखो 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 स्कूटी वालों के हेप रहा है। रिएक्शन देखे गए, रिएक्शन स्कूटी वाले का।